हे गाइस, भाई कलर ज़ू पार्ट 2 में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले हम चले गए थे पेंगुइन देखने के लिए। तो फाइनली हमने पेंगुइन देखा, कुछ तो देखा आने के बाद पहली बार। एंड देन वहाँ से निकले, हमने देखा लेपर्ड और हाइना का सेक्शन। हमने सोचा काश यार यहाँ पे दोनों में से कोई एक तो देखने मिले। तो फाइनली हमने देखा हाइना एंड देन बारी आती है लेपर्ड की। ओ माय गॉड, क्या ही अमेजिंग दिख रहा था। मतलब रियल नहीं दिख रहा था, बट येस ऑब्वियसली रियल है यार। मैं ठीक है, मतलब अभी इट्स ओके। एंड देन फाइनली हमने कुछ तो देखा, खुश हो गए हम लोग। अरे ये क्या है यार, ये व्हाट इज दिस। एंड फिर जाते जाते हमने रास्ते में बगुला देखा, एक बगुला खुजली कर रहा था। एंड देन फिर इस मूड से हम बाहर निकल गए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग, बाय।